तो हाय फ्रेंड्स, आज अनबॉक्सिंग होगा नॉइस का जो कैलिबर बूस्ट स्मार्ट वॉच है। तो चलिए देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या है। तो पहले इसको ओपन करते हैं और ओपन करने के लिए इसको काटना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, ये है नॉइस का कैलिबर बूस्ट स्मार्ट वॉच। देखने में बहुत बढ़िया है। बॉक्स के इस साइड, चलिए आप बॉक्स को ओपन करते हैं। देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। एक नॉइस का स्टिकर, तो क्या है पता नहीं, तो इसको साइड में रख देते हैं। अब चले जाते हैं स्मार्ट वॉच की तरफ। चार्जिंग के लिए चार्जर का केबल है और कुछ नहीं है। चले जाते हैं मेन वॉच पर। इस तरह की पैकिंग है। इसको बाहर निकलते हैं, देखते हैं कैसा है। देखने में तो बहुत बढ़िया लग रहा है। इसको हटा देते हैं, फिर इसको प्रेस करके इसको ऑन करना पड़ेगा। अब ये ऑन हो गया है, देखते हैं कैसा है। अब इसको कनेक्ट करते हैं, उसके बाद आते हैं, ठीक है। तो वॉच को सेटअप करने के बाद वॉच को इस तरह से इधर सेटिंग्स वगैरह का ऑप्शन है। इधर आपको DND ऐसे कुछ ऑप्शन यहाँ पर आपको मिलेगा। इधर आपको मैसेज और कुछ नोटिफिकेशन वगैरह मिलेगा। इस की को प्रेस करने पर यहाँ पर आपको कॉलिंग का ऑप्शन मिलेगा, डायल पैड मिलेगा। इधर आपको क्लॉक का ऑप्शन मिलेगा, म्यूजिक का ऑप्शन और दूसरा जो सारा ऑप्शन है वो आपको इधर मिल जाएगा। हार्ट बीट, स्लीप, ऑक्सीजन रेट सब कुछ मिल जाएगा। तो वॉच कुछ इस तरह का है। यहाँ पर नॉइस का बैजिंग है।